ये बताइए आप कहाँ से? मैनपुरी इटावा। मैनपुरी इटावा। तुमने एक वर्ड बोल लेते कि हर जगह परेशान हो गए जब ये आते हैं, बताए आप कैसे बताए? हाँ, काफी फर्क है बाद मैनपुरी इटावा और आगरा काफी अच्छे अच्छे डॉक्टरों से दिखाने के बाद दवा चली, दवा से कुछ नहीं हुआ जब तो सर का यूट्यूब चैनल देखा जब जी जी। तो उसी के द्वारा आया यहाँ। 3 दिन इलाज के बाद आराम है मेरे को। और ये बताइए जैसे आप तो बॉडी बिल्डर हैं, तो आपने तो वो भी एक्सरसाइज भी छोड़ दी होगी फिर? हाँ, अभी 2 महीने से डॉक्टर ने मना कर दी होगी। हाँ। अच्छा, किसी ने ये तो नहीं कहा तो बेड रेस्ट करना है या वजन नहीं उठाना है या मतलब क्या नाम है नबना नहीं है या बैठना नहीं है नीचे, ऐसा तो नहीं बोला किसी ने? नहीं, सबने यही बोला झुकना नहीं है और बेड ज्यादा हो, बेड रेस्ट इसके इलाज है। बेड रेस्ट इलाज है। बेड रेस्ट में आपको ये हमारे यहाँ ट्रीटमेंट लेने से ये एहसास हुआ होगा कि बेड रेस्ट से सिर्फ नुकसान के अलावा फायदा नहीं है। हाँ, क्योंकि ये जॉइंट जो आपके सीधे के सीधे हो जाते हैं फिर सारे, फिर हम इन्हें जॉइंटों को खोलते और ये स्पाइन खोलते आपके, तो सर आज घर में कोई नहीं था, मैंने कहा वो करके देखे हैं जो मैं जिससे प्रॉब्लम हो। आज मैंने झाड़ू लगाई खुद घर की पूरी। अच्छा अच्छा। हाँ, तो मैंने कहा देखें साला झुकेंगे कुछ हो गया तो प्रॉब्लम पता अच्छा, एक बार चेक और कर लें। आराम मिला है। आप उठ बैठ के और एक बार चेक कर लें। सीढ़ी तक नहीं चढ़ने देते, सीढ़ी तक चढ़ने की मना कर देती है। झुक के बैठ के आपसे बेहतर कोई नहीं जान सकता। आप बॉडी बिल्डर हैं, देखा चेक करके, आपसे बेहतर कोई नहीं जान सकता। ये आपके नी भी मुलायम हो गए, घुटने भी सॉफ्ट हो गए, घुटने भी भारी हो जाती हैं। नहीं, आराम मुझे मिला है, इसमें कोई दो राय नहीं। मैं किसी की तारीफ नहीं करता, कोई भी हो। जी सही बात। हाँ, देखिए तारीफ करने का मकसद क्या बनता है? आप पैसा भी खर्च कर रहे हैं। हम तो ये कहते हैं कि आप पे भी या किसी ने पैसा पेड़ पर हिल के तो नहीं है कि सब जो करके हिलाए लिया पेड़। चलो हम पे तो ठीक है, कोई है ना, बहुत सारे लोग होते नहीं होता फिर भी इलाज करा रहे, उन्हें आराम मिल रहा है यहाँ आके बड़ी बड़ी दूर से। तो वो लोग ले सकते हैं ट्रीटमेंट? बिल्कुल ले सकते हैं, जैसे और मेरी जानकारी में जिससे को दिक्कत होगी उसको मैं यही भेजूंगा। देखिए मैं बता रहा हूँ आपको, जैसे किसी का लिगामेंट हट जाता है या जो कहते हैं डॉक्टर ये टूट गया है तो इसका ऑपरेशन नहीं है। अभी एक पेशेंट आए थे, मैंने वीडियो डाल रखी है, आप देख लेना वीडियो, 2 महीने बाद लोड होगी तो उसमें देख लेना वीडियो के वो लिगामेंट ठीक हुए हैं। और जैसे कोई भी डिस्क या शोल्डर उतर जाता है या शोल्डर में दर्द आ जाता है या मतलब एकदम डिस्क स्लिप हो जाती है, ये साइड का, ये हमारे पास भरपूर इलाज है। थायराइड का हमारे पास इलाज है, ब्लड प्रेशर का हमारे पास इलाज है। पता चलेगा कि बॉडी क्या नाम है बेड रेस्ट करने से क्या फायदा मिलेगा और न करने से क्या फायदा मिलेगा। बिल्कुल चीज है, आप कहते हैं सब कुछ करो और डॉक्टर कहते हैं बेड रेस्ट करो, झुकना मत, बस ये छोड़ो। हाँ, हमें थोड़ा सा टाइम देके आप और सिटिंग देंगे आपको, टाइम देके फिर आपसे कहेंगे आप बॉडी बिल्डर करें या बॉडी लिफ्टिंग करें। मैं कल सर जिम भी गया था। अच्छा, गए थे? कोई दिक्कत नहीं आई ऐसी? नहीं, कोई नहीं, बस बेल्ट बांध ली मैंने। ठीक, आप खुश हैं? हाँ, बहुत खुशी रहनी चाहिए।